सॉरी। हे गाइस, वेलकम सॉरी। और अगेन मैं न्यू वीडियो लेके आ गई हूँ और आज का जो वीडियो है स्नीजिंग वीडियो चैलेंज है और उसी पे वीडियो बना रही हूँ। सॉरी। तो सॉरी, ध्यान रखते हैं। सॉरी, आएगी तो सॉरी सॉरी। आप लोग भी बोलेंगे यार ये पढ़ने बिल्कुल चीख चीख के हाल बेहाल। ना उनसे उठते बना सकते हैं। सॉरी। शाम को गई तो जब वो झुकी तो उनकी कमर की जो हड्डी थी वो खसक गई अपने आप ही, पता नहीं कैसे हो गया, पता ही नहीं चला। तो खसक गई बाबा, अब तकलीफ हो रही है तो क्या करें। उसके बाद ना उनसे उठते बने ना उनसे उठते बने और ना ही बैठते बने, लेटते। और फिर उसके जरिए से उनके पेट में बहुत ज़्यादा दर्द हो गया था। बहुत उनको देख के ना बड़ी तकलीफ होती है। माँ बाप है अपने भाई, तो बस सॉरी, आपसे बस यही गुजारिश